أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون صدق الله العظيم. یہ سورہ جاسیہ ہے اور سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 12 سے لے کر 15 تک کی آیات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ الذی سخر لکم البحر، اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کر دیا، تمہارے کام میں لگا دیا. لتجری الفلک فیہ بامرہ، تاکہ اس سمندر میں کشتیاں چلیں اس اللہ کے حکم سے. ولتبتغوا من فضلہ، اور تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، یعنی سمندروں میں اپنی روزی تلاش کرو. ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم اس روزی کے ملنے پر پھر اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرو. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ، اور اسی اللہ نے تمہارے کام میں لگا دیا وہ کچھ جو مخلوق آسمانوں میں ہیں اور وہ جو مخلوق زمینوں میں ہیں، ساری کی ساری یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں البتہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، اے نبی جی آپ ایمان والوں سے کہہ دیں کہ وہ یہ ان لوگوں کو معاف کریں، درگزر کریں ان لوگوں سے جو اللہ تعالیٰ کے معاملات کی امید نہیں رکھتے، اللہ تعالیٰ کے دنوں کی امید نہیں رکھتے. لیجزی قوما بما کانوا یکسبون، تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے دے ان لوگوں کو، کچھ لوگوں کو ان کے کاموں کا جو وہ کرتے تھے. من عمل صالحا فلنفسه، لہذا جو آدمی بھی کوئی اچھا عمل کرے گا فلنفسه، تو وہ اپنے فائدے کے لیے کرے گا. ومن اساء فعلیہ، اور جو کوئی برا آدمی کرے گا، کام کرے گا، تو وہ اپنے ہی خلاف کرے گا، یعنی اپنے ہی نقصان کے لیے کرے گا. ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم سب کو تمہارے رب کی طرف لوٹایا جائے گا، لے جایا جائے گا. اللہ تعالیٰ انسان کو سمجھانا چاہتے ہیں اور اس کو سیدھے راستے پر لانا چاہتے ہیں. اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی تو اپنے عذاب کا تذکرہ کرتے ہیں اور کبھی اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہیں. پچھلی جو آیات گزری ہیں ان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کفار کو جو آخرت میں مختلف شکلوں میں عذاب ہوگا اس کا تذکرہ کیا. کسی جگہ فرمایا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اور کسی جگہ فرمایا کہ ولہم عذاب مہین، ان کو جو عذاب ہوگا وہ ذلیل کرنے والا ہوگا، اور پھر فرمایا ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا. تین طرح کے عذاب کا تذکرہ کافروں کے لیے اللہ نے کیے ہیں. علیم ہوگا، دردناک ہوگا، تکلیف دے گا، دکھ دینے والا عذاب ہوگا. مہین ہوگا، وہ ذلیل بھی کرے گا ان کو. اور تیسرا ہے کہ بہت بڑی مقدار بھی اس کی زیادہ ہوگی، بہت بڑا عذاب ہوگا. آج کی جو آیات ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے، اپنے احسانات کا تذکرہ کیا ہے، اور اپنی نعمتیں یاد کرا کے، احسانات یاد کرا کے اللہ تعالیٰ انسان کو اپنی طرف متوجہ فرماتے ہیں. تو پہلی آیت، آیت نمبر 12 میں اللہ فرماتے ہیں اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے کام میں لگا دیا ہے سمندروں کو، دریاؤں کو، تاکہ اس میں کشتیاں چلتی ہیں.
और ताकि कि तुम अल्लाह ताला का फजल तलाश करो और फिर उस पर अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करो। तो समंदरों को अल्लाह ताला ने इंसान के काम में लगा दिया है, लिहाजा और इस वक्त भी और पहले ज़मानों में भी इंसानों की जो बड़ी तजारत है मुल्कों के दरमियान, बरआज़मों के दरमियान, वो समंदरों ही के ज़रिए से होती थी और आज भी होती है। एक्सपोर्ट इम्पोर्ट सारा जो है वो समंदरों के ज़रिए से होता है। तो अल्लाह जल जलालहू ने ऐसा समंदर को बना दिया है कि उसके ऊपर कश्तियाँ तैर सकती हैं, एक तो कश्तियों के ज़रिए से, हवाई बहरी जहाज़ों के ज़रिए से एक मुल्क का सामान दूसरे मुल्क और एक बरआज़म का सामान दूसरे बरआज़म में ले जाया जाता है। दूसरा, फिर समंदर के पानी को अल्लाह ने ऐसा बना दिया कि वो खारा है, वो कड़वा है, उसके अंदर मछलियाँ आसानी से रह सकती हैं और फिर मछलियाँ पकड़ने के ज़रिए से भी इंसान को बहुत बड़ी रोज़ी की मकदार हासिल हो जाती है। फिर अल्लाह ताला ने समंदर की तहों के अंदर बेशुमार मादनियात अल्लाह ने रखी हैं, खुश्की के मुकाबले में समंदर की तहों के अंदर ज़्यादा अल्लाह ताला ने मादनियात रखी हैं, गैस रखी है, पेट्रोल रखा है और बहुत सी मादनियात हैं जिनको खोद कर इंसान वहाँ से हासिल करता है। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि ये किसने किया है, ये तो मैंने किया है। लिहाजा तुम जब समंदर पर कश्तियाँ चलाओ तो फिर जब किनारे पर लग जाओ तो फिर अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा किया करो कि उस अल्लाह ही ने समंदरों को हमारे काम में लगा दिया है। और जब समंदर से रोज़ी हासिल करो तो उस वक्त भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करो कि अल्लाह जल जलालहु ने ही यह सूरत पैदा की है। अगर समंदर ना होते और वैसे जो है एक बरआज़म का सामान दूसरे बरआज़म में ले जाना पड़ता तो कितनी परेशानी, कितनी मुश्किल होती इंसानों को। आयत नंबर 13 में फरमाया कि आसमानों ज़मीनों की सारी मखलूक को अल्लाह ने तुम्हारे काम में लगा दी है। ज़मीन के ऊपर इंसान देख ले, बड़ी बड़ी मखलूक है, सारी के सारी मखलूक को इंसान अपने कंट्रोल में कर लेता है। छोटा सा बच्चा होता है वो ऊँटों की पूरी कतार को लेकर चल रहा है, एक की रस्सी पकड़ता है सारे ऊँट उसके पीछे चल रहे होते हैं। बड़ी मोटी ताज़ी भैंस होती है, गाय होती है, छोटा सा बच्चा 10 साल का 5 साल का बच्चा भी उसकी नुकेल पकड़ ले तो वो भी उसके पीछे पीछे चलने लगती है। ये अल्लाह जल्ला जलाल फरमाते हैं ये हमने किया। आसमानों की मखलूक को भी अल्लाह ने इंसान के लिए मुसफ़र कर दिया है कि इंसान चाहे तो चाँद पर चला जाए, चाहे तो मरीख पर चला जाए, जहाँ जिस दिल चाहे अपनी तहकीकात के जरिए से वहाँ पहुँच सकता है। अल्लाह फरमाते हैं जमी आम मिन हूँ, ये सारा का सारा मैंने किया है, ये मैं मुसफ़र कर रहा हूँ। इन नफीज़ा के लिए आयात कौमी तफक्करून, बेशक इसमें निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो गौर फिक्र करते हैं, वो देखते हैं कि देखो ये अल्लाह ने कैसी मखलूक पैदा की है, इसको हमारे काम में लगाया है। इस गौर व फिक्र के नतीजे में अल्लाह ताला की ज़ात का एहसान दिलों में पैदा होता है और उसका शुक्र पैदा होता है, ये उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। अगली जो आयत है आयत नंबर 14, यह ख़ास वाक़े में नाजिल हुई है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़माने में मदनी ज़िंदगी के अंदर ग़ज़वा बनू मुस्तलक हुआ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी और सहाबा भी आपके साथ थे और उस वक्त जो मुनाफिकीन थे अब्दुल्ला बिन उबै इब्ने सुलूल जो मुनाफिकीन का सबसे बड़ा सरदार था ये भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ थे। तो एक जगह हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने पड़ाव डाला, ठहरे वहाँ, वो वहाँ कुआँ था जिसको मुरैसी उसका नाम था, वहाँ ठहरे हुए थे। तो अब्दुल्ला बिन उबै इब्ने सुलूल जो मुनाफिकीन का सरदार था उसने अपना ग़ुलाम भेजा कि जाओ वहाँ से पानी भर के ले आओ। जब वो पानी भर के भरने गया और वापसी पर उसने देर लगाई तो इसने पूछा कि तुमने क्यों इतनी देर लगाई है, तो उसने कहा कि मैं पानी भरने गया तो कुएं के दूसरी तरफ जो है वो हजरत उमर का ग़ुलाम बैठा था और वो ये कह रहा था कि पैरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला के बर्तन भरने दो और उसके बाद बाकी लोगों के बर्तन भरेंगे। तो पहले उन्होंने हुज़ूर के बर्तन भरे हैं और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के बर्तन भरे हैं, उसके बाद जो है हमने बर्तन भरा इसलिए देर होगी। तो वो हज़रत अबू बकर का जो ग़ुलाम था वो ठीक कर रहा था क्योंकि अदब का तकाज़ा भी कुछ होता है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम तो पैगंबर हैं और उनके अदब का तकाज़ा यही था कि पहले उनके बर्तन भरे जाते। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बाकी इंसानियत में सबसे ऊँचा मकाम उनका है तो उनके बर्तन पहले भरने चाहिए थे। तो बहरहाल इस बदबख्त ने अब्दुल्ला बिन उबै इब्ने सुलूल ने उस वक्त एक बात कही, उसने कहा कि इसकी मिसाल तो ऐसी है सम मिन कल्बक यक्लक, कि तुम अपने कुत्ते को खुद ही पालो और फिर वो तुम्हें ही खाएगा।
तो नाउज बिल्ला इसने ये कहा क्योंकि हमने इन मक्का वालों को, हुजूर अलैहिस्सलाम को और सहाबा को हमने मदीना में जगह दी थी, ये जो मक्का के रहने वाले थे तो हमने इनको पाला है और आज ये हमें ही रोक रहे हैं। तो उसने बड़ी सख्त गंदी मिसाल दी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला को पता चला कि इसने ये बात कही है हमारे बारे में, हुजूर के बारे में, तो उन्होंने तलवार दी और जाने लगे उसका सर कलम करने के लिए। तो उस वक्त ये आयत नाजिल हो गई और हुजूर अलैहिस्सलाम ने हज़रत उमर को रोक दिया और तो फरमा दिया कि आप इन ईमान वालों से कह लें, कुल लिल्लज़ीना आमनु, ईमान वालों से कह लें, यग़फिरु लिल्लज़ीना ला यरजूना अय्यामल्लाह, कि उन लोगों से दरगुजर करें, उनको माफ़ करें जो अल्लाह के दिनों की उम्मीद नहीं रखते। यानी अल्लाह जल्ला जलालहु आखिरत के अंदर ईमान वालों को जो कुछ नवाजेंगे, उनको जो इनामात अता फरमाएंगे, उसकी इन लोगों को उम्मीद ही नहीं है, उसका यकीन ही नहीं है। इसलिए इनको इनके हाल पर छोड़ दो, अल्लाह जल्ला जलालहु खुद ही इनसे बदला ले लेगा, खुद ही इनसे इंतकाम ले लेगा। अगली आयत में फरमाया कि जो आदमी अच्छा अमल करेगा वो उसके अपने फ़ायदे के लिए करेगा, जो कुछ बुरा अमल करेगा फ़अलैहा, तो उसका नुकसान भी खुद उसकी अपनी ज़ात को पहुँचेगा। अच्छे अमल से अल्लाह ताला की ज़ात का कोई फ़ायदा नहीं है और बुरे अमल से अल्लाह ताला का कोई नुकसान नहीं है। एक हदीस कुदसी के अंदर अल्लाह जल्ला जलालहु फरमाते हैं कि ऐ मेरे बंदो, तुम सारे के सारे, तुम्हारे पहले भी, तुम्हारे बाद में आने वाले भी, तुम्हारे जिन भी, तुम्हारे इंसान भी, तुम्हारे छोटे बड़े सारे के सारे मुत्तकी और परहेज़गार बन जाएँ तो इससे मेरी बादशाहत में ज़र्रे का भी इजाफा नहीं होगा। और मैं अगर तुम सारे ही नाफरमान बन जाओ, सारे ही जो है बद किरदार बन जाओ, इससे मेरी बादशाहत में ज़र्रे के बराबर कमी नहीं आएगी। और मैं इन्नमा ही आमालुकुम उहसीहा लकुम, तुम जितने भी आमाल कर रहे हो ये सारे के सारे तुम अपने लिए कर रहे हो और तुम आखरत के अंदर इन आमाल को देख लोगे। इसलिए कोई आदमी भी जो अमल भी कर रहा है, कोई नमाज पढ़ रहा है, पढ़ा रहा है, दर्स दे रहा है, सुन रहा है, कोई तबलीग कर रहा है, कोई वाज कर रहा है, कोई सदका खैरात कर रहा है, तो ये सारा का सारा अपनी ज़ात के लिए है, अपने ही फ़ायदे के लिए है और इसका आखिरत के अंदर इंसान को अल्लाह ताला बेहतरीन बदला देगा। और अगर कोई बुराई की ज़िंदगी इख्तियार कर रहा है, बुराई की ज़िंदगी, चोरी कर रहा है, डाके डाल रहा है, जिना कर रहा है, हराम कमा रहा है, हराम खा रहा है और लोगों के हकूक के ऊपर डाका डाल रहा है, तो ये अपना नुकसान कर रहा है और इसको आखिरत में भुगतेगा। सुमा रबुरजान फरमाया कि तुम्हें आखिरत के अंदर अल्लाह ताला के सामने हाजिर किया जाएगा, उसी की तरह लुटाया जाएगा। हर आदमी अपने अच्छे अमल का बदला भी ले लेगा और हर आदमी अपने बुरे अमल का बदला भी ले लेगा। अल्लाह जल्ला जलालहु मुझे आपको इन आयात के मुताबिक अपना अकीदा, अपना अमल बनाने की तौफीक दे।